हाँ जी दोस्तों, कैसे मिजाज है? माशाल्लाह खूबसूरत बछड़ा। कल इसकी जो डिलीवरी हुई है माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा, आहिस्ता आहिस्ता चलता है अभी। ये देखें, एक्टिव बछड़ा है। अगर कोई दोस्त लेना चाहे, इसके साथ एक और भी है, वो भी दिखाते हैं। माशाल्लाह बड़ी अच्छी इसकी लंबाई है और एक दिन का बछड़ा है और ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे ये 1 माह का है, क्योंकि इसकी जो माँ का रिकॉर्ड है वो माशाल्लाह 35 लीटर प्लस, क्योंकि फार्म से ये बछड़ा आया हुआ है। और ये एक बछड़ा माशाल्लाह चेक करें, ये 4 दिन का है। ये देखिए नाड़ुआ इसके नीचे वैसे लगा हुआ है और इसकी माँ का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। जानवर ये भी बड़ा अच्छा है, अगर कोई दोस्त लेना चाहे। ये 2 अदद बछड़े हैं, खूबसूरत बछड़े। अगर कोई दोस्त लेना चाहे, इनकी कीमत जो है वो 70,000 है। कोई भी दोस्त लेना चाहे, माशाल्लाह से अच्छा मदर मिल्क रिकॉर्ड है इनका, बेहतरीन जानवरों में शुमार होता है इनका। और इनकी जो माँ है उनके अच्छा मदर मिल्क रिकॉर्ड है माँ का, दोनों की का। अलग अलग इनकी माएँ माशाल्लाह नस्ल वाइज देखें। ये अभी चलना नहीं शुरू हुआ है। कल हमने फार्म से ये जानवर लिया है। किसी भी दोस्त को ये जानवर पसंद आता है, 0313 694 6357 यानी 0313 69 46 357। दूध पीते बच्चे हैं। अगर कोई दोस्त लेना चाहे, माशाल्लाह बछड़ा बहुत अच्छा सेहतमंद। कोई दोस्त अगर अपनी गाय के लिए लेना चाहता हो या वैसे संभालने के लिए लेना चाहता हो, एक लेना चाहे एक मिल जाएगा, दोनों लेना चाहें तो दोनों मिल जाएंगे। दोनों की कीमत जो है वो 70,000 डिमांड है। हल्की फुल्की जो कमी पेशी होगी वो कर दी जाएगी। माशाल्लाह देखिए एक्टिव है। किसी किस्म की इनको सारी वैक्सीन जो है वो कल ही इनको हो गई थी फार्म पे ही, तो आज ये हमारे पास हैं। कल शाम से हमारे पास आए हुए हैं। ये जोड़ा अगर कोई दोस्त लेना चाहे तो रब्ता कर सकता है। और इसी तरह के खूबसूरत जानवर हमारे पास मौजूद होते हैं, तो लेने के लिए आप दोस्त रब्ता कर सकते हैं। ये दोनों बछड़े हैं, खूबसूरत और अच्छे, और क्वालिटी वाइज भी अच्छे हैं। इनके मदर मिल्क रिकॉर्ड भी अच्छे हैं। तो इंशाल्लाह इसी तरह के खूबसूरत जानवर आपको दिखाते रहेंगे। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह ताला आप दोस्तों को और हमारा हामी नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।